पत्थर पे लिख राम नाम आदर्श बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है। पार किया रावण आदर्श बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है। हनुमान जी ने साथ दिया आदर्श बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है। लंका फूकी हनुमान आदर्श बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है। पहर तेरा जाप किया मने आदर्श बाबू, कोई आपसे बात करना चाहता है। किया मने तू ही शिव और आदर्श बाबू